दोस्तों, क्या आप सर्दी जुकाम खांसी और बलगम से परेशान हैं? खांस कर पसलियां दुख रही हैं? तो चलिए बनाते हैं नानी दादी का नुस्खा। आपको लेना है 1 इंच का अदरक का टुकड़ा। इसे अच्छे से कुचल लेना है और इसका जूस निकाल लेना है। फिर लीजिए 1 कटोरी, इसमें डालिए अदरक का जूस, 2 टेबलस्पून शहद, 1 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर। सबको गैस पर रख के अच्छे से गर्म कर लीजिए और फिर इसके बाद इसे दिन में 3 बार आपको खाना है। गरम गरम खाना है, इतना गरम मत खाइएगा कि मुंह जल जाए। ये खाने के बाद आपको पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है। अगले ही दिन देखिएगा आपको फ़र्क महसूस होगा, आवाज़ बिल्कुल खुल जाएगी कि आप गाना गाने लगेंगे। मेरा दिल ये पुकारे, मेरी